नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल विनायक मेडिसिन पॉइंट में। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे छोटे बच्चों के जुकाम होने पे और या बुखार होने पे अपन को कौन सी सिरप देनी चाहिए। दोस्तों, जिस बच्चे की उम्र 4 साल से या 3 साल से 7-8 साल तक के बच्चों को अपन को सिनारेस्ट सिरप का यूज करना चाहिए। दोस्तों, इसमें पैरासिटामोल आता है, फेनरफाइन आता है, हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोमिफाइन, ये कंपोजिशन आते हैं। इससे बच्चे को गले में दर्द हो, नॉर्मल बुखार हो और जुकाम हो, इसमें बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलता है। और ये बच्चे के उम्र और वजन के अकॉर्डिंग इसको डोज देना चाहिए। ओके।